नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल एक्यूप्रेशर यूनिवर्स में। मैं आज आपको कफ और कोल्ड है उसके बारे में, सीड थेरेपी, उसके सिम्टम्स और हम मैग्नेट से कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं उसकी जानकारी मैं आज पूरे वीडियो में दूंगी। तो कफ और कोल्ड है उसमें क्या होता है, पहले आपको सर्दी जुकाम होता है तो आपका नोज़ है वो अफेक्टेड होता है। उसके बाद आपका गला है उसमें खराश आता है, सोर थ्रोट होता है। उसके बाद आपके लंग्स होते हैं दोनों, वो अफेक्टेड होते हैं। फिर आपका ये तीनों है उसके ऊपर हम ट्रीटमेंट करते हैं तो आपकी कफ और कोल्ड है वो ठीक हो जाता है। और आपकी जो सीज़न है वो चेंज होती है, मौसम बदलते हैं, तभी भी किसी को टेम्परेचर बदलता है। जैसे कि हम एसी में सोते हैं फिर बाहर निकलते हैं तो किसी का गला बैठ जाता है, नाक में से पानी निकलता है, या कोई भी रीज़न हो सकता है। ऐसा टेम्परेचर है उसमें बदलाव आता है। जैसे कि ठंड थी, अचानक है वो गर्मी की मौसम आ गई, उसकी वजह से आपको सर्दी है जुकाम वो हो गया है, तो उसका ये रीज़न हो सकता है कि बदलती मौसम है उसमें आपको कफ कोल्ड हुई है। तो मैं जो आपको ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ वो आप फॉलो करेंगे तो आपको सर्दी जुकाम है वो बिना मेडिसिन है वो ठीक हो सकता है। पहले आपको ध्यान रखना है, मैंने जो हाथ में ये नोज़, थ्रोट और लंग्स के पॉइंट्स ड्रॉ किए हैं उसमें जो फिगर मैंने ड्रॉ की है ब्लू कलर से, वो सिर्फ मैंने आपको अच्छी तरह से समझाने के लिए किया है। आपको कोई कलर नहीं करना है। जो मैं सीड्स और मैग्नेट्स आपको जो बताती हूँ उसको फॉलो करना है और जो बताती हूँ उसको देखना। तो ये आपका जो उभरा हुआ हिस्सा है ये आपका नोज़ का पॉइंट है, ये वाला। पहले आपको प्रेशर देना है इसको, ये नोज़ का पॉइंट है। फिर मैंने जो ये बॉक्स ड्रॉ किया है वो आपका थ्रोट का पॉइंट है, उसमें आपको प्रेशर देना है। फिर श्वास नलिका का पॉइंट है, बाद में 2 लंग्स का पॉइंट है। आप कोई ऑयल या क्रीम लेकर मसाज भी कर सकते हो, पूरे एरिया में ऐसे मल सकते हो आप उसको। और ये सुजोक रिंग है, ये ऑनलाइन आपको मिलती है, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट पे भी आती है, और आपका नज़दीक में कोई एक्यूप्रेशर स्टोर है उसमें भी मिलती है। तो आपको ये सुजोक रिंग लेनी है। ये थंब का पूरा एरिया है उसमें मसाज देना है, इसे स्टिम्युलेशन करना है। आप दोनों हैंड्स में कर सकते हो, इसे स्टिम्युलेशन देना है। आपको याद रखना है खाना खाने के 2 घंटे बाद कर सकते हो। पहले करना चाहते हैं तो हम 1 घंटे पहले कर सकते हैं। लंग्स के एरिया में हमें प्रेशर देना है तो 4 फिंगर है उसको हम ऐसे बेंड करेंगे और ऐसे प्रेशर देंगे। आपके डायफ्राम एरिया है उसमें। अब मैं पहले आपको सीड थेरेपी है उसको बताती हूँ। तो यदि आपको सर्दी जुकाम लगता है और नाक में से पानी बहता है, आँख में से पानी निकलता है, तो पहले आपको नोज़ का करस्पॉन्डेंस है उसके ऊपर जो लॉन्ग्स होते हैं उसको लविंग भी हम बोलते हैं, क्लोज। तो आपको क्या करना है, ऐसे क्लोज लेना है, उसका फ्लावर का हिस्सा है उसको ऊपर रखना है। यदि आपको ड्राई कफ है, ड्राई हमें खांसी है, कॉमन कोल्ड, तो उसमें हम नोज़ का जो करस्पॉन्डेंस एरिया है उसमें ऐसे अप्लाई करेंगे फ्लावर को। फ्लावर है वो ऊपर की ओर रहेगा, ऐसे फ्लावर ऊपर की ओर रहेगा। ये नोज़ का जो पॉइंट दिखाया हुआ है उभरा हिस्सा, उसमें यदि आपको बहुत पानी बहता है, नाक में से पानी बहता है, आँख में से पानी बहता है, रनी नोज़ एंड वाटरी आइज़ है, तो ये फ्लावर है उसको हम नीचे की ओर रखेंगे और ऐसे अप्लाई करेंगे। नोज़ का ये करस्पॉन्डेंस है उसमें आप देख सकते हो फ्लावर है उसको नीचे की ओर रखेंगे। फिर हम टेप है उसको लगाएंगे जैसे इसमें लगाया है। फिर हम
उसको 4 से 6 घंटे छोड़ देंगे। फिर बात आती है सोर थ्रोट, दूसरा सिम्टम्स मैंने बताया था। तो आपको गले का एरिया है उसमें स्टिम्युलेशन देना है। फिर आपको मेथी के दाने ऐसे लगाने हैं, स्ट्रिप में लेना है, डॉक्टर टेप में। फिर मसाज किया हमने, ये आगे का हिस्सा है उसमें मेथी के दाने हैं वो चिपकेंगे ऐसे। नोज़ में हमने क्लोव्स लगाया, लॉन्ग्स लगाया। फिर मेथी के दाने हैं उसको चिपका कर आप नोज़ के बाद थ्रोट का जो करस्पॉन्डेंस एरिया है उसमें आप मेथी के दाने हैं उसको ऐसे लगा सकते हो। फिर बात आती है लंग्स की। लंग्स में भी सेम आप मेथी के दाने हैं उसको लगा सकते हो मसाज देके। ऐसे आप देख सकते हो ये मेथी के दाने हैं वो मैंने लिया है, और यहाँ पर लंग्स का जो करस्पॉन्डेंस है उसमें मैंने पहले मसाज दिया था। फिर आप मेथी के दाने हैं उसको इस तरह से जैसे दोनों लंग से उसको कवर करते हुए लगा देना है, और फिर आपको 6 से 8 घंटे रखना है, फिर छोड़ देना है। तो ये मैंने आपको सीड थेरेपी है उसके अनुसार है वो ट्रीटमेंट बताई। अब मैं आपको मैग्नेट्स है वो कैसे अप्लाई करना है वो बताती हूँ। यदि आपके पास मैग्नेट है और आप मैग्नेट से कफ और कोल्ड की ट्रीटमेंट करना चाहते हो तो ये छोटे स्टार मैग्नेट्स आते हैं, उसको नोज़ का करस्पॉन्डेंस है उसके ऊपर लगाना है। सिल्वर साइड आपको जो दिखती है वो स्किन को चुभेगी, और फ्लैट सरफेस है ब्लैक कलर की वो आपके टेप के साथ टच होगी। ऐसे आपको अप्लाई करना है। दोनों मैग्नेट है वो नोज़ के जो करस्पॉन्डेंस है उसमें लगा देना है आपको, उसमें आपको लगा देना है। फिर सेकंड नंबर का स्टेप है, ये आपके पास क्लस्टर मैग्नेट होता है, 6 स्टार क्लस्टर मैग्नेट है। ये नीचे वाला जो नोज़ का करस्पॉन्डेंस में हमने ये स्टार मैग्नेट्स लगाए, उसके बाद आपका थ्रोट का जो करस्पॉन्डेंस है नीचे वाले जॉइंट में मसाज देकर आप ये वाला सिल्वर सारी साइड्स है स्टार मैग्नेट्स की। स्टार और क्लस्टर मैग्नेट में सिल्वर साइड है वो स्किन को चुभेगी, सेम आपको यहाँ पर अप्लाई करना है। और लंग्स के लिए हमें 2 क्लस्टर मैग्नेट यहाँ पर लगाना है, लंग्स का करस्पॉन्डेंस। ये आपको फिर से मैं बता देती हूँ, आप बोथ हैंड्स में कर सकते हो, दोनों हैंड्स में आप अप्लाई कर सकते हो। लंग्स के लिए हमने 2 ऐसे लिए हैं क्लस्टर मैग्नेट, उसको हमें दोनों लंग्स का करस्पॉन्डेंस है उसके ऊपर ऐसे लगा देना है। ये आप देख सकते हो, ये लंग्स का जो दोनों करस्पॉन्डेंस है उसमें मैंने ये से 2 क्लस्टर मैग्नेट लगा दिया। फिर से रिपीट कर देती हूँ, यहाँ पर मैंने 2 स्टार मैग्नेट लगाए हैं, नोज़ का करस्पॉन्डेंस है उसमें, थ्रोट में क्लस्टर मैग्नेट लगाया है, और दोनों लंग्स का करस्पॉन्डेंस है उसमें मैंने क्लस्टर मैग्नेट लगाया है। तो ये मैंने जो आपको ट्रीटमेंट बताई है वो आपकी मैग्नेट थेरेपी है उसके अनुसार हुई। अब लास्ट जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो सिंगल पॉइंट है, उसके ऊपर हम 1 मेथी का दाना या 1 स्टार मैग्नेट लगाते हैं तो आपको सर्दी जुकाम है उसकी प्रॉब्लम नहीं होती है। और चाइनीज़ मेरिडियन है, चाइनीज़ मेडिसिन, उसके अनुसार आपका जो लंग्स का LU7 नाम है, उसका LU7 नाम का जो पॉइंट है वो यहाँ पर आता है आपकी इंडेक्स फिंगर में नीचे की ओर। पहले आपको प्रोब से मसाज देना है, उस पॉइंट के ऊपर स्टिम्युलेशन देना है। उस पॉइंट के ऊपर आपको ज़रूर पेन मिलेगा, इंडेक्स फिंगर की बगल में आएगा, साइड में नहीं जाना है, आपको सामने दिखना चाहिए जैसे मैंने आपको बताया है वैसे। तो ये LU7 है वो सिंगल पॉइंट है, उसके ऊपर आपको 1 स्टार मैग्नेट है उसको अप्लाई करना है। आपके पास स्टार मैग्नेट नहीं है तो आप 1 मेथी का दाना है उसको अप्लाई कर सकते हो। तो पहले मैंने स्टिम्युलेशन दिया, फिर 1 स्टार मैग्नेट लिया है, फिर उसके ऊपर आपको ऐसे अप्लाई कर देना है सेम उस पॉइंट के ऊपर।
LU7 के ऊपर। और आपके पास मैग्नेट नहीं है तो ये सिंगल मैंने मेथी के दाने लिए हैं, फेनुग्रीक सीड्स, उसको आप LU7 नंबर का पॉइंट जो हमने लोकेट किया है वो बोथ हैंड्स में मिलता है, उसके ऊपर आप ऐसे लगा सकते हो LU7 के ऊपर। बोथ हैंड्स में आप लगा सकते हो। LU7 आपका राइट हैंड में बता देती हूँ, यहाँ पर मिलता है LU7 है वो LU7। तो ये LU7 के ऊपर हम करते हैं तो आपकी लंग्स की कैपेसिटी है वो एनहांस होती है, आपकी इम्यूनिटी है वो बढ़ती है। तो इम्यूनिटी बढ़ने से आपकी जो कफ और कोल्ड हुई है उसमें आपको धीरे धीरे सुधार लगता है और आपकी कफ और कोल्ड की आपको समस्या आई है वो ठीक हो जाती है। तो ये पूरी मैंने जो ट्रीटमेंट बताई है आपको, तो आप फॉलो करेंगे तो आप मेडिसिन के बिना आपकी सर्दी जुकाम है उसको ठीक कर पाएंगे। थैंक यू।